हाँ दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी लोग का फिर से नए वीडियो के साथ स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, आज ये हमारे पास चाइना फ़ोन आया है जो कि इसमें प्रॉब्लम है चार्जिंग जैक का। तो आप लोग देख सकते हैं हमारा जैक टूट के अंदर घुस चुका है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आप लोग को चाइना के फ़ोन में चार्जिंग जैक लगा के दिखाने वाले हैं। तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें। तो चलिए इसका बैटरी निकाल ले रहे हैं और ये फ़ोन का पेज ओपन कर ले रहे हैं। तो चलिए ये सारे पेज खोल ले रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं कि इसका चार्जिंग जैक अंदर टूट के घुस चुकी है। तो चलिए ये फ़ोन हम ओपन कर चुके हैं जो कि एक चाइना फ़ोन है। तो इसका मदरबोर्ड निकाल ले रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, इसका चार्जिंग जैक टूट के बिल्कुल ही अलग हो चुकी है, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए इसमें सबसे पहले पेस्ट लगा के सोल्ड करके ट्रैक क्लीन कर ले रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से पेस्ट लगा के इसमें तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम सारे ट्रैक क्लीन कर चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके से ट्रैक क्लीन करने के बाद ये पत्ता मोड़ लेना है और उसके बाद इसमें का चार्जिंग जैक हमें निकाल लेना है, जो कि दोस्तों चाइना मॉडल जैक लगती है। ये हमारे पास जैक है, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये जैक को सोल्ड कर ले रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, ये जैक को हम सोल्ड कर ले रहे हैं और यहाँ भी सोल्ड कर ले रहे हैं, जिससे कि हमारा मदरबोर्ड में बिल्कुल सेट हो जाता है। यहाँ सोल्ड करने से आप लोग देख सकते हैं इस तरीके
तो देखिए दोस्तों, इसमें हमने चार्जिंग जैक सेट कर दिया है। तो चलिए इसे हम आप लोग को चार्जिंग लगा के दिखा रहे हैं दोस्तों कि ये हमारा फ़ोन चार्जिंग हो रहा है या नहीं। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा फ़ोन चार्जिंग होने लगा है। अभी बैटरी लो है। अब देख सकते हैं आप लोग, ये हमारा पॉइंट बराबर चलने लगा है। तो ये हमारा फ़ोन चार्जिंग होने लगा दोस्तों, जो कि एक चाइना फ़ोन था जिसमें हमने आप लोग को चार्जिंग का न्यू जैक रिप्लेस करके दिखाया है। तो ये हमारा आप लोग को वीडियो दोस्तों पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि इसी तरह की जानकारी हम आप लोग को देते रहेंगे दोस्तों।